गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू स्टूडेंट्स। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बेहतर होंगे। और मैं विपिन सर आप लोगों के लिए फिर से एक बार अपने स्मार्ट स्टडी यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको पता है कि मैं बायोलॉजी पढ़ाता हूं। बायोलॉजी सब्जेक्ट के अंतर्गत जो मैं लास्ट टॉपिक, जो हमारा लास्ट चैप्टर चल रहा था पिछले वीडियो में, वो मानव स्वास्थ्य एवं रोग चल रहा था। और मानव एवं स्वास्थ्य रोग का आज हम 5वें टॉपिक के या 5वें वीडियो के बारे में स्टडी करेंगे। और यह वीडियो में हम टिटनेस के बारे में अध्ययन करेंगे। टिटनेस तो आपने सुना ही होगा, तो आइए देखते हैं टिटनेस क्या होता है, टिटनेस रोग कैसे होता है, कैसे फैलता है, कौन फैलाता है, इसका उपचार क्या है, ये सब आज हम इसमें सीखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़, हमारा जो वीडियो चल रहा था वो जीवाणु जनित रोगों के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे। अभी हम जीवाणु जनित रोग ही क्या है पढ़ रहे हैं, तो उसी के अंतर्गत हम टिटनेस पढ़ रहे हैं। पिछले वीडियो मैंने आपको टाइफाइड बताया होगा, है ना, टीबी बताया होगा, कालरा बताया होगा। ठीक है, ये लक्षण, ये रोगों के बारे में हम डिस्कस किए थे। अब हम उसी के क्रम में बढ़ते हुए आज टिटनेस के बारे में पढ़ रहे हैं। ठीक है, टिटनेस क्या है आपने सुना होगा। तो यह एक जीवाणु जनित रोग है। पहली चीज़ कि ये जीवाणुओं द्वारा मानव में होने वाला एक रोग है जिसे क्लास्ट्रीडियम टिटानी, जिसे क्लास्ट्रीडियम, इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा, एक नंबर का पूछा जा सकता है कि टिटनेस रोग का जीवाणु क्या है, उसका क्या नाम है, या क्लास्ट्रीडियम टिटानी कौन सा रोग फैलाता है। तो आपको याद होना चाहिए कि टिटनेस रोग फैलाता है। तो टिटनेस क्या है? यह एक जीवाणु जनित रोग है जो क्लास्ट्रीडियम टिटानी नामक जीवाणु द्वारा फैलता है। इसे प्रायः लाक्जा रोग कहते हैं। इट इज ए अनदर नेम ऑफ दिस डिजीज, अर्थात इस रोग का एक और नाम है जिसे लॉकजा कहते हैं। क्यों कहते हैं ये भी हम आपको बता रहे हैं। लॉक मीन्स ताला होता है, जा माने जबड़ा। क्योंकि यह जीवाणु जब मानव में टिटनेस फैलाता है तो ये जीवाणु आपके शरीर के ऊतकों में जा करके विष पदार्थ स्रावित करता है, और वह विषैला पदार्थ आपके जबड़े की जो ये पेशियां हैं, जो जबड़ा ऐसे घुमा ले रहे हो, इस जबड़े की पेशियों को एकदम अकड़ा देती हैं, अकड़ जाता है, जिससे जबड़ा हिलना मुश्किल हो जाता है। जैसे ताला लग जाए, कोई चीज़ ना हिले, वैसे जबड़े की पेशियों में ताला जैसे लग जाता है और जबड़े की पेशियां काम करना बंद कर देती हैं। इसीलिए इसे टिटनेस को लाक्जा भी कहते हैं। ठीक है गाइज, तो समझ गए होगे। तो बोलो, टिटनेस को प्रायः क्या कहते हैं? लाक्जा भी कहते हैं। और इसके जो जीवाणु हैं बेटा मिट्टी में पाए जाते हैं। ठीक है, जो मिट्टी से बॉडी में कैसे जाते हैं? कांच से कट जाने या कांच के धंस जाने, और लोहे की कील, जो खासकर जंग लगी हुई लोहे की कील है, उसके धंस जाने या चोट लग जाने से घायल वाले स्थान से क्या होता है? यह जीवाणु आपके शरीर के ऊतकों में प्रवेश करके ऊतकों को क्या करता है? अपने विष पदार्थ को स्रावित करके संक्रमित कर देता है, जिससे कि पेशियां क्या होती है? ऐंठ जाती हैं, अकड़ जाती हैं। तो ये बेटा क्या है? टिटनेस है। तो याद क्या रखना है? टिटनेस लॉकजा कहलाता है। क्यों लॉकजा कहलाता है? क्योंकि ये जो जीवाणु द्वारा होता है वह जीवाणु अपने द्वारा स्रावित विष पदार्थों के माध्यम से जबड़े की पेशियों को क्या कर देता है? जाम कर देता है, जकड़ लेता है, जिससे कि जबड़ा हिलना मुश्किल हो जाता है। इसीलिए लॉकजा कहते हैं। ठीक है कि नहीं? और इसके जीवाणु मिट्टी में होते हैं। अगर आपको कहीं पर कांच से कट गया हो, लोहे की कील जंग लगी हुई लग गया हो, ब्लड आने लगा हो, तो ऐसी स्थिति में ध्यान रखना कि ये जीवाणु क्या होते हैं? कांच मिट्टी में होगा, लोहे की कील मिट्टी में होगा, तो वो जीवाणु उसके साथ लगे हैं, और जब कटता है, धंसता है, तो बॉडी में अंदर चले जाते हैं। ठीक है, इसलिए सावधानी बरतनी चाहिए। और चोट लगने पर घायल ऊतकों से जीवाणु ही प्रवेश करते हैं। ठीक है कि नहीं? वैसे नाक से, आंख के, कान से नहीं प्रवेश करते हैं। जहाँ पे धंसा उसी के माध्यम से शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। लक्षण क्या होते हैं इसके? आइए देखते हैं कि लक्षण क्या है। पहला लक्षण है बेटा पेशियों का अकड़ना, अर्थात पेशियां अकड़ जाती है इसमें। ठीक है, क्या होता है? पेशियां अकड़ जाती हैं। यही तो मेन लक्षण है टिटनेस का। अकड़ का मतलब जैसे पेशियां टिटनेस हो तो यहाँ हट गई। अब इसको आप घुमाना चाहेंगे, सेल्फ तो नहीं घूमेगा, क्योंकि ये तंत्रिकाओं को क्या करता है? जाम करके पेशियों को अकड़ा देता है। और दूसरा, पेशी अनियमित हो जाती हैं, अनकंट्रोल्ड हो जाती है, आपकी पेशियां आपके बस में नहीं रहती हैं। और जो तीसरा है बेटा, खासकर जबड़ों की पेशियों में क्या होता है? जाम या अकड़न होती है। ठीक है, जबड़ों की पेशियों में जाम या अकड़न होती है। फिर उपचार आता है। क्या आता है? उपचार की बात करें तो टिटनेस का क्या उपचार है? सबसे पहली चीज, अगर कहीं भी लोहे की कील धंसी है, या ब्लेड से कटा है, या फिर कांच से कटा है, किसी भी प्रकार तरीके से अगर आपके शरीर में कहीं भी कट जाए, ब्लड निकलने लगे, तो 24 घंटे के अंदर, ठीक है, 24 घंटे के अंदर आप मेडिकल
स्टोर पे जा करके ATS का इंजेक्शन जरूर लगवा लीजिए, या TT का इंजेक्शन कहते हैं। ये खासकर इस जीवाणु को मारने वाला क्या है, इंजेक्शन है। अगर आप पे शरीर में जीवाणु गया होगा तो इंजेक्शन को लगवाने के 24 घंटे के अंदर ये जीवाणु अप्रभावी हो जाते हैं, अर्थात मर जाते हैं। ठीक है कि नहीं। और दूसरा, एंटीबायोटिक औषधियों का भी प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, क्या करना चाहिए, एंटीबायोटिक औषधि का प्रयोग करना चाहिए। तो ये रहा गाइज आपका क्या, टिटनेस, इसके लक्षण, इसके उपचार और इसके जीवाणु का नाम। नोट करिए फटाफट सभी लोग। तो गाइज नोट कर लिया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रोग के बारे में चर्चा करेंगे जो कि निमोनिया है। तो निमोनिया को अगर हम देखें ध्यान से तो यह एक श्वसन संबंधित बीमारी ही है। निमोनिया को आप लाइक एज कोरोना भी समझ सकते हैं। ठीक है कि नहीं। कोरोना का मतलब क्या है कि कोरोना क्या करता है, आपके श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है सिर्फ, अर्थात मुख्य रूप से फेफड़ों को, कार्यप्रणाली को प्रभावित कर देता है, जिससे फेफड़े काम नहीं कर पाते और फेफड़ों में पानी भर जाता है। ठीक ऐसा ही हुबहू मिलता हुआ लक्षण भी क्या होता है, निमोनिया रोग का होता है। ठीक है, तो निमोनिया ये है आपका। तो निमोनिया क्या है, निमोनिया एक जीवाणु जनित रोग है, ये भी एक जीवाणु द्वारा ही होने वाला रोग है। ठीक है कि नहीं, जो स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी नामक जीवाणु से होता है। ठीक है, किससे होता है, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी नामक जीवाणु द्वारा यह रोग फैलता है और यह एक श्वसन संबंधी रोग होता है जो प्रायः फेफड़ों को प्रभावित करती है। ठीक है, मतलब अगर किसी व्यक्ति में निमोनिया होता है तो उसको सांस लेने में प्रॉब्लम होगी और फेफड़ों में ही क्या होगी, ये बीमारी होती है। ठीक है कि नहीं। बाकी पेट में, आंत में इस पर कोई बहुत विशेष प्रभाव नहीं पड़ता निमोनिया होने से। हाँ, एक बात और, निमोनिया खासकर छोटे बच्चों को ज़्यादा होता है। जैसे जो बच्चे ठंडी में पैदा हो रहे हैं, सितंबर में, अक्टूबर में, ठीक है, तो उनके लिए जो नवंबर, दिसंबर, जनवरी का महीना होता है उनसे ठंड से बचा कर रखना चाहिए, क्योंकि ऐसे मौसमों में ये जीवाणु क्या होते हैं, बच्चों को ज़्यादा प्रभावित करते हैं। क्यों, क्योंकि बच्चे में भी रोगों से लड़ने की पूर्ण रूप से क्षमता डेवलप नहीं हुई है, इसलिए ये जीवाणु क्या होते हैं, बच्चों में ये रोग फैला करके बच्चों के श्वसन फेफड़ों को पानी से भर देते हैं और बच्चा सांस नहीं ले पाता है, और अगर उचित उपचार समय पर ना मिले तो बच्चा मर भी जाता है गाइस। ठीक है, तो इसलिए निमोनिया में भी बहुत सावधानी बरतने की ज़रूरत होती है। तो आइए देखते हैं कि निमोनिया का लक्षण क्या होते हैं। ठीक है, पहला लक्षण कि जो निमोनिया जीवाणु आपकी बॉडी में जाएगा तो सबसे पहले फेफड़ों में तरल पदार्थ का जमाव कर देगा। तरल पदार्थ का मतलब उसमें पानी जैसे लिक्विड पदार्थ फेफड़े में भर जाते हैं, जिसकी वजह से ऑक्सीजन कंज्यूम नहीं हो पाता, फेफड़ा ऑक्सीजन ले नहीं पाता है, जिसकी वजह से वो काम करना बंद कर देता है। दूसरा, श्वसन में समस्या होती है। भाई जब फेफड़े में पानी भर जाएगा, ऑक्सीजन नहीं ले पाएंगे हम, तो फिर क्या होगा, सांस लेने में प्रॉब्लम होगी ना। फिर ज्वर भी आता है, बुखार होता है, बुखार के साथ ठंड भी लगती है। ठीक है कि नहीं, ये भी निमोनिया का लक्षण है। फिर क्या होता है बेटा, सिर दर्द और खांसी भी होती है। और अगर रोग बिगड़ गया बहुत एट लास्ट कंडीशन पे, तो होंठ और नाखून का रंग भी क्या होता है, कॉमन ना होकर के भूरे रंग का हो जाता है, ग्रे कलर का हो जाता है, धूसर कलर का हो जाता है। ठीक है कि नहीं, तो ये आप पे क्या है, निमोनिया के लक्षण है। अगर हम प्रमुख लक्षण की बात करें तो जो फेफड़े में पानी भरना, ये क्या है, निमोनिया का प्रमुख लक्षण होता है। ठीक है कि नहीं। फिर उपचार क्या है, चूंकि ये जीवाणु जनित रोग है तो हर जीवाणु जनित रोगों के उपचार के लिए हम एंटीबायोटिक औषधि का प्रयोग करते हैं तो प्रभावी मानी जाती है। तो इसमें भी बेटा पेनिसिलिन के नामक एंटीबायोटिक, टेट्रासाइक्लिन नामक एंटीबायोटिक औषधियों का प्रयोग करना उचित होता है, लाभदायक होता है। और जो दूसरी चीज़ें हैं, ठंडी चीज़ों का सेवन ना करें, जैसे ठंडा पानी पीना, ठीक है, आइसक्रीम खाना, है ना, ये जो ठंडी चीज़ें हैं इन चीज़ों का सेवन कम से कम करना चाहिए। अगर निमोनिया हुआ है तो बिल्कुल मत करिए ठंडी चीज़ों का सेवन, क्योंकि ये आपको क्या करती हैं, निमोनिया होने पर नुकसान पहुंचाती है। ठीक है, तो ये रहा बेटा इसका क्या उपचार और ये रहा इसका लक्षण। ठीक है, निमोनिया का। यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट बात हम बताना चाहेंगे, जो इसके उपचार में पेनिसिलिन नामक औषध प्रयोग की जा रही, ये भी एक एंटीबायोटिक औषधि है। टेट्रासाइक्लिन भी एंटीबायोटिक है, बट पेनिसिलिन की खासियत क्या है बेटा, कि जो पेनिसिलिन औषधि है, मैंने शायद एक बार बताया था एसटीडी रोग में, पेनिसिलिन एंटीबायोटिक, ठीक है, औषधि जो है ये फर्स्ट एंटीबायोटिक औषधि है। कौन सा है, प्रथम। आज तो पेनिसिलिन, टेट्रासाइक्लिन, हेट्रासाइक्लिन, सेफॉक्जिम,
ना, और ऑफ्लॉक्सासिन, टैक्सिन, बहुत सारे एंटीबायोटिक मार्केट में आ गए हैं। बट सभी एंटीबायोटिक में सबसे पहला एंटीबायोटिक औषध जो है वो आपका पेनिसिलिन ही तैयार किया गया था, जिसे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने तैयार किया था, और पेनिसिलियम नोनेटम नामक कवक के माध्यम से इन्होंने पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक औषधि का निर्माण किया था। ठीक है, तो ये बेटा ये औषधियाँ क्या हैं, निमोनिया में प्रभावी होती हैं। इसे भी आप नोट कर लीजिए। हम चलेंगे नेक्स्ट टॉपिक की ओर। सभी लोग नोट करें, तो नोट कर लिया होगा आप लोगों ने गाइज। अब हम उसी क्रम में जीवाणु जनित रोगों में ही अब नेक्स्ट और लगभग लास्ट जीवाणु जनित रोगों के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि आपका है काली खांसी। ठीक है, काली खांसी का मतलब क्या होता है, ये कैसी खांसी होती है दोस्तों? खांसी में भी कई खांसी होती है। जैसे कुछ खांसी ऐसी होती है कि जो नॉर्मल तरीके से आती है, कोई ठंड वगैरह या कुछ भी चीज़ों को हम ग्रहण कर लेते हैं तो उसकी वजह से आता है। लेकिन कुछ खांसी ऐसी होती है जो एक विशेष प्रकार के जीवाणुओं के संक्रमण की वजह से आपको आती है। ठीक है कि नहीं? तो जो काली खांसी है, अगर आपको लगातार सूखी खांसी आ रही है और सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, जिसको कुकुर ढसुआ खांसी भी कहते हैं गांव में, तो ऐसी खांसी को काली खांसी कहते हैं। और यह बहुत खतरनाक खांसी होती है, और यह जिन बच्चों में होता है उनकी जान लेके ही उनको छोड़ता है। ठीक है, और यह भी एक खतरनाक बीमारी है जिसके उपचार के लिए प्रायः छोटे बच्चों में टीके का प्रावधान किया गया है। एक विशेष प्रकार का टीका लगा देते हैं, ठीक है, जिसे डीपीटी का टीका कहते हैं। और यह टीका लगने के बाद अगर ये जीवाणु आपकी बॉडी में जाएगा तो यह टीका उसे मार देता है। अब ठीक है कि नहीं? तो आइए देखते हैं काली खांसी क्या है। तो यह भी एक जीवाणु जनित रोग है। सबसे पहली चीज, यह भी क्या है, एक जीवाणु जनित रोग होता है, अर्थात जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न होने वाला रोग है, जो बार्डेटेला परट्यूसिस नामक जीवाणु से होता है। तो बोलो, काली खांसी किससे होता है? जीवाणु से। और कौन सा जीवाणु है? बार्डेटेला परट्यूसिस नामक जीवाणु क्या करता है? इस रोग को फैलाने का कार्य करता है। और यह जीवाणु 6 वर्ष से कम, ध्यान देना बात को, 6 वर्ष से कम, यानी जिनकी उम्र 6 साल से कम, 5 साल, 4 साल, 3 साल है, उन्हीं बच्चों में ये जीवाणु क्या करता है? यह रोग फैलाने का कार्य करता है। अभी तक इससे ऊपर वाले बच्चों में ये रोग देखा नहीं गया है। ठीक है गाइस, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़। फिर लक्षण क्या है, सिम्टम्स क्या होते हैं, काली खांसी के लक्षण क्या होते हैं? तो आइए देखते हैं काली खांसी के लक्षण क्या है। पहला लक्षण बेटा कि ये जीवाणु ग्रसनी कोशिका में संक्रमण कर देते हैं। ग्रसनी कहाँ पाई जाती है? आपके गले में पाई जाती है, जहाँ श्वास नल और खाने वाले दोनों क्या हैं? बोलो, ग्रसनी से भोजन भी जाता है और सांस भी लेते हैं, दोनों लगभग एक ही मार्ग होते हैं। तो ये जीवाणु क्या करते हैं? ग्रसनी में कोशिका में संक्रमण कर देते हैं, इन्फेक्शन कर देते हैं, जिसकी वजह से गले में जो श्लेष्म है, जो चिपचिपा पदार्थ होता है, वह श्लेष्म क्या होता है? बोलो, उसकी गति जो है, आना जाना श्लेष्म का रुक जाता है, जिसकी वजह से गले में सूखापन, रूखापन, खुश्कीपन हो जाता है। ठीक है कि नहीं? और उसकी वजह से क्या होता है? आपको खांसी आने लगती है। जैसे कभी रात में गला आप सोइए सूख जाता है तो उस समय क्या होता है? खांसी आने लगती है। ठीक उसी प्रकार से गला खुश्क हो जाता है, सूखापन हो जाता है, जिससे खांसी आने लगती है। ठीक है, और ऐसी स्थिति में बेटा अंत में सांस लेने में कठिनाई होती है, जिससे सांस लेने में इतनी कठिनाई होगी, सांस लेना बंद कर देता है बच्चा, और अंत में उसकी क्या होती है? मृत्यु भी हो जाती है। ठीक है, तो ये रहा आपका क्या लक्षण ऑफ परट्यूसिस। काली खांसी को परट्यूसिस भी कहते हैं। तो इस तरह से ये क्या हो गया? आपका लक्षण हो गया। अब इसके उपचार कैसे किए जाएं? तो अगर एक बार कोई बच्चा जब जन्म लेता है तो उस बच्चे में बहुत सारे टीके लगते हैं, जैसे पोलियो का टीका, BCG का टीका, उसी क्रम में DPT का भी टीका लगाते हैं। और यह टीका काली खांसी से बचाने का कार्य करता है। और खासकर इस टीकों को संयुक्त टीका भी कहते हैं, क्योंकि ट्रिपल टीका कहलाता है, 3 रोगों में काम करता है। अगर DPT का टीका लगा दिया बच्चों को तो ये काली खांसी से बचाएगा, परट्यूसिस से, साथ में टिटनेस और डिप्थीरिया रोग से भी बचाने का कार्य करता है। इसलिए DPT को ट्रिपल टीका भी कहा जाता है। ठीक है, यहाँ हम लिख दे रहे हैं, नोट करके लिख दे रहा हूँ, आप लोग नोट कर लीजिएगा कि DPT को, है ना, 3 रोगों से बचाव के लिए, 3 रोगों से बचाव के लिए दिया जाता है, जो
डिप्थीरिया, डिप्थीरिया भी जीवाणु से होने वाला ही एक रोग है, ठीक है, जिसे रोहड़ी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? रोहड़ी रोग भी कहते हैं। डिप्थीरिया, पी फॉर परट्यूसिस, है ना, परट्यूसिस। परट्यूसिस का मतलब ये देख रहे हो ना, परट्यूसिस द्वारा जो, अर्थात काली खांसी, ब्रैकेट में हम लिख रहे हैं काली खांसी। और क्या? टी फॉर टिटनेस, अभी मैंने बताया टिटनेस को क्या कहते हैं? लॉकजा कहते हैं, ठीक है। रोगों से बचाव के लिए दिया जाता है, बचाव के लिए दिया जाता है, ठीक है। इसलिए इसे संयुक्त टीका या, ठीक है, ये संयुक्त है, संयुक्त टीका मैंने लिखा है, संयुक्त टीका या ट्रिपल टीका। टीका को बेटा वैक्सीन भी बोलते हैं, है ना, ट्रिपल टीका कहते हैं। ये आपका क्या हो गया? नोट मैंने बता दिया कि डीपीटी को ट्रिपल वैक्सीन क्यों कहते हैं, क्योंकि डीपीटी को 3 रोगों से बचने के लिए दिया जाता है, जो डिप्थीरिया अर्थात रोहड़ी रोग, परट्यूसिस अर्थात काली खांसी, टिटनेस अर्थात लार्जा रोगों से बचाव के लिए लगाया जाता है। इसलिए इसे संयुक्त टीका या ट्रिपल टीका या ट्रिपल वैक्सीन भी कहते हैं, ठीक है गाइस। तो ये आज भी काली खांसी भी क्या हो गई? कंप्लीट हो गई, ठीक है। इसे भी आप लोग नोट करिए। चलते हैं नेक्स्ट की ओर। तो नोट कर लिए होगा गाइज आप लोगों ने। अब हम जीवाणु जनित रोगों के क्रम में जो टाइफाइड, काली खांसी, आपको टिटनेस और भी जो रोग मैंने बताए, उसी क्रम में आज हम जीवाणु जनित रोगों में अंतिम रोगों के बारे में बताने जा रहे हैं, ठीक है। अब हम इसके बाद वायरस जनित रोगों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। हालांकि हमने 3-4 कई बता दिए, लेकिन पेपर में 2 ही आता, पता नहीं 2 कौन सा आ जाए, इसलिए मैंने लगभग सब बता दिए, ठीक है। अब जो अंतिम हम चलते हैं जीवाणु जनित रोगों में प्लेग के बारे में बात करने, ठीक है। प्लेग को बेटा महामारी कहते हैं। क्या कहते हैं? महामारी कहते हैं। आप अपने घर में अगर 100 साल पहले की बारे में किसी बीमारी के बारे में पूछेंगे अपने बुजुर्गों से, तो वो ज़रूर आज जिस तरह से कोरोना एक महामारी के रूप में, पैंडेमिक डिजीज़ के रूप में, जिसे अंग्रेजी में पैंडेमिक डिजीज़ कहते हैं, पैंडेमिक डिजीज़ के रूप में फैला था और कई ऐसे लोगों की जान ले चुका है, ठीक है कि नहीं। उसी प्रकार से ये प्लेग नामक महामारी भी आज से सैकड़ों साल पहले बहुत तेज़ी से फैली थी और इस बीमारी के कारण कोरोना से भी ज़्यादा लोग मारे गए थे, ठीक है कि नहीं। और बाद में इसका टीका बना, टीका बनने के बाद इस रोग पर नियंत्रण किया गया, ठीक है। लेकिन ये बहुत ही खतरनाक, इस बीमारी की वजह से, ठीक है, सदियों में अरबों करोड़ों लोग, हजारों लोग, लाखों लोग मारे गए हैं, जिसने मानव आबादी को नष्ट करने का कार्य किया है, ठीक है कि नहीं। हालांकि यह भी एक जीवाणु जनित रोग है, लेकिन इसका जीवाणु सीधे आपके शरीर में नहीं जाता है, बल्कि ये एक वाहक, चूहे के वाहक के द्वारा आपके शरीर में ये जीवाणु प्रवेश करता है और प्रवेश करके ये रोग फैलाने का कार्य करता है गाइस, ठीक है। तो कैसे फैलता है, कैसे जाता है, क्या लक्षण है, आइए देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज़, प्लेग एक महामारी है जिसे उरुसंधि प्लेग, उरुसंधि प्लेग या बुबोनिक डिजीज कहते हैं, बुबोनिक रोग कहते हैं, बुबोनिक प्लेग कहते हैं, ठीक है कि नहीं। तो सबसे पहली चीज़, यह एक जीवाणु जनित रोग है, ठीक है। क्या होता है? जीवाणु जनित रोग होता है जो प्रायः एर्सेनिया पेस्टिस या पास्चुरेला पेस्टिस नामक जीवाणु से होता है। पास्चुरेला पेस्टिस, एर्सेनिया पेस्टिस, यही वो जीवाणु है जो प्लेग या उरुसंधि मानव में फैलाने का कार्य करता है, अर्थात बुबोनिक प्लेग को जन्म देता है, ठीक है। यह जीवाणु, ठीक है, यह रोग प्राचीन काल में, अर्थात आज से सैकड़ों साल पहले की बात करें, तब की बात की जा रही है कि यह रोग प्राचीन काल में एक महामारी के रूप में, जैसे आज कोरोना महामारी का रूप लिया है। महामारी का मतलब बेटा ऐसे रोग को महामारी कहते हैं जो पूरे एक जगह से शुरू होकर पूरे विश्व में फैल जाए, तो उससे महामारी कहते हैं, ठीक है। तो जो महामारी के रूप में मानव आबादी को नष्ट करने का कार्य किया है और जो प्रायः चूहे का पिस्सू, ठीक है, चूहे का पिस्सू, चूहे में जो पाया जाने वाला पिस्सू है, वह मानव में
इस जीवाणु को फैलाने का कार्य करता है। मतलब कि इस रोग का जो जीवाणु पास्चुरेला पेस्टिस या एरिसेनिया पेस्टिसिस है, यह सीधे जीवाणु न नाक द्वारा, न वायु द्वारा, न हाथ द्वारा नहीं जाता है, बल्कि जैसे सोते समय जीवाणु क्या करता है, आपके पैरों में ये क्या चूहे काटते थे, तो इनके काटने पर क्या है, जीवाणु उनके शरीर से आपके शरीर में जाकर रुधिर वाहिनियों में प्रवेश कर जाते थे और वहां पर जाकर रुधिर की दीवारों को नष्ट करके उस पूरे शरीर को क्या करते थे, काला बना देते थे। ठीक है कि नहीं? तो वही चीज मैंने यहाँ लिखा है, चूहे का पिस्सू मानव में इस जीवाणु को फैलाने का कार्य करता है। जब यह मनुष्य की त्वचा को काटता है, कौन, चूहे इस मनुष्य की त्वचा को काटते हैं, पैर वगैरह को सोते समय काट लेते हैं पैर के निचले तलवे पर, तो यह जीवाणु क्या होते हैं, मनुष्य की रुधिर में त्वचा के माध्यम से चले जाते हैं और मनुष्य में जो लसिका गांठ होती है, ठीक है कि नहीं, वहां जाकर रुधिर वाहिनियों को या रुधिर नस जिसे कहते हो, रुधिर वाहिनियों की दीवारों को क्या कर देते हैं बेटा, ये नष्ट करने का कार्य कर देते हैं, जिससे त्वचा के नीचे काले रंग के क्या होते हैं, धब्बे बन जाते हैं। ठीक है कि नहीं? जिससे त्वचा के नीचे क्या होता है, काले रंग का धब्बा बन जाता है और जिसकी वजह से पूरे शरीर पे काले काले पूरे एक रंग के, नीले रंग के या काले गहरे रंग के धब्बे बनते हैं। इसीलिए इसे काली मृत्यु भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, काली मृत्यु कहते हैं। यहाँ हम साफ लिख दे रहे हैं, काली मृत्यु या मौत। ठीक है, काली मृत्यु भी कहते हैं, क्योंकि इससे जो व्यक्ति मरता था उसकी पूरी बॉडी काली हो जाती। काली क्यों होती थी? क्योंकि ये जीवाणु रुधिर वाहिनियों को नष्ट कर देते थे और नष्ट करने की वजह से वहाँ पे काले काले धब्बे बन जाते थे, इसी वजह से इसे काली मृत्यु भी कहते हैं गाइस। ठीक है, तो ये प्लेग के बारे में एक संक्षिप्त वर्णन आपको दिया गया। तो यहाँ पर ध्यान क्या रखेंगे बेटा कि जो प्लेग है यह एक महामारी है, और यह महामारी है नहीं थी कह सकते हो, अब नहीं है, पहले थी, कि यह एक महामारी है जो पास्चुरेला पेस्टिस या एरिसेनिया पेस्टिसिस नामक जीवाणु द्वारा फैलता था। मगर इस जीवाणु को आप मनुष्य की बॉडी में ले जाने का कार्य चूहे करते थे। सोते समय चूहे पैर के तलवे वगैरह पे काटते थे, जिसकी वजह से चूहे के शरीर से यह जीवाणु मानव के अंदर प्रवेश करता था और प्रवेश करके रुधिर की दीवारों को नष्ट कर देता था, जिससे वो ब्लैक रंग के धब्बे काले पड़ जाते थे पूरे शरीर में, और ब्लैक रंग के धब्बे काले पड़ने के कारण, ठीक है, आदमी की मौत हो जाती थी। और यह भारी संख्या में मौतों का आंकड़ा इस रोग से प्राप्त होता पहले। ठीक है कि नहीं? मतलब इस रोग से भारी संख्या में मौत होती थी, इसीलिए महामारी का रूप दिया गया। ठीक है कि नहीं? तो इस तरीके से ये प्लेग और उर्संध के बारे में मैंने आपको, इसका कोई विशेष लक्षण है, हाँ, हालांकि ये रोग अब नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते रोग? क्योंकि इन रोगों पर नियंत्रण कर लिया। कैसे नियंत्रण किया? पहले कच्चा घर सबके पास ऑलमोस्ट रहता था, तो कच्चे घरों में आपको पता है कि मूस अक्सर रहा करते थे, सही है कि नहीं? तो मूस का मतलब जिसे आप चूहा भी कह सकते हो, ये रहते थे। तो इस वजह से क्या है, लोगों के रहने की व्यवस्था नहीं थी, लोग सोने की व्यवस्थाएं नहीं रहती थी उतना। पहले आज से 100 साल पहले लोग जमीन पर ही लेट जाया करते थे और चूहे आते जाते क्या करते थे, पैरों को काटने का कार्य करते। लेकिन आज तो हमारे पास क्या है, हम लोग का जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो ऊपर उठ गया है, पक्का मकान हो गया है, रहने के लिए बढ़िया तख्ता और बेड वगैरह की व्यवस्था हम लोगों ने कर लिया, जमीन पे सोना बंद कर दिया। तो ये चूहे अब क्या हैं, हम हमारे त्वचा को काटना बंद कर दिए हैं और घर में हम लोग चूहों की दवा वगैरह रख देते हैं, चूहे पूर्ण रूप से नष्ट हो जाते हैं, जिससे इस जीवाणु से हमारा बचाव हो जाता है और ये जीवाणु हमारे बॉडी में इस रोग को फैलाने में क्या हो गए, पूर्ण रूप से असक्षम हो गए। ठीक है गाइस, तो ये उर्संधि प्लेग हो गया। अब बात आती है उपचार की, कि इसका उपचार क्या है, कैसे इस रोग से बचा जाए, ट्रीटमेंट क्या है। तो मान लीजिए पहले तो होता था, अब है नहीं, लेकिन अगर हो भी गया तो एंटीबायोटिक औषधि। क्यों? क्योंकि ये भी तो जीवाणु जनित रोग है। तो जितने जीवाणु जनित रोग हैं सब के सब को ठीक करने में एंटीबायोटिक औषधि का प्रयोग किया जाना चाहिए। और इसमें जो एंटीबायोटिक औषध प्रयोग करते हैं बेटा, वो स्ट्रेप्टोमाइसिन, ठीक है, ये मार्केट में आसानी से मिलने वाली क्या है, एंटीबायोटिक औषधि होती है। तो स्ट्रेप्टोमाइसिन औषधि और टेट्रासाइक्लिन औषधि, ईटीसी, इस तरह के जो एंटीबायोटिक्स हैं, इनका अगर हम उपयोग कर ले तो ये एंटीबायोटिक्स जीवाणु को मार करके आपसे रोगों से रक्षा करने का कार्य करती। ठीक है, अब आपसे एक क्वेश्चन है, क्या उस समय एंटीबायोटिक यूज करके हम इस रोग को रोकथाम नहीं कर पा रहे थे? नहीं कर पा रहे। क्यों? क्योंकि उस समय एंटीबायोटिक्स की खोज शायद नहीं हुई थी, इस वजह से इसका कोई इलाज नहीं था। लेकिन आज एंटीबायोटिक्स है, जितने भी जीवाणु द्वारा होने वाले रोग हैं सबको
ठीक करने में एंटीबायोटिक्स औषधि का प्रयोग करते हैं। क्यों एंटीबायोटिक्स ही? क्योंकि एंटीबायोटिक औषधियाँ सूक्ष्म जीवों द्वारा ही तैयार की जाती हैं और उन्हीं के द्वारा फैलाए गए रोगों को ठीक करने में कार्य करती हैं, इसीलिए उन्हें एंटीबायोटिक्स या प्रतिजैविकी औषधि कहते हैं गाइज। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम इतना ही चर्चा करेंगे। दोस्तों वीडियो कैसे लगी? ठीक है, अच्छी लगी वीडियो तो लाइक करिए, कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और आगे भी अपने मित्रों में इस वीडियो को फॉरवर्ड करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देखकर जानकारी ले सकें। ठीक है, तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइज। थैंक यू, नोट कर लीजिए आप लोग।